الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد حضرت عبد الله بن شخير رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم برابر مغموم رہتے تھے، کسی وقت آپ کو چین نہ تھا اور دن بھر میں 70 یا 100 بار استغفار فرماتے تھے۔ یہ روایت حضرت والا نے نقل فرمائی ہے، اس کے دو حصے ہیں، ایک یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مستقل مغموم رہتے تھے اور آپ کو چین نہ تھا۔ یہ حدیث کے جو الفاظ ہیں، شمائل ترمذی میں حدیث آئی ہے، اس میں الفاظ یہ ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متواصل الاحزان دائم الفکرہ لیس له راحہ، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مسلسل تسلسل کے ساتھ غم کی کیفیت طاری رہتی تھی اور تقریباً ہر وقت آپ کسی سوچ میں رہتے تھے، دائم الفکرہ، اور ایسا لگتا تھا کہ آپ کو راحت نہیں ہے، یعنی بے چینی کسی کیفیت۔ یہ مسلسل مغموم جیسا رہنا اور ہر وقت کسی نہ کسی سوچ میں رہنا، اللہ تبارک و تعالی نے یہ صفت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عطا فرمائی، بظاہر اس کی وجہ یہ تھی کہ نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر ملئے اعلیٰ کی، عالم بالا کی کیفیات ساری منکشف تھی، اور جو ذات ساتوں آسمانوں سے بھی اوپر ملئے اعلیٰ کی سیر کر کے آئی ہو، جہاں اللہ جل جلالہ کا جاہ و جلال جس نے دیکھا ہو، جہاں کیفیت یہ ہو کہ فرشتوں کا عالم بھی دیکھا، سدرۃ المنتہی پر فرشتوں کا جو ہجوم تھا وہ بھی، اس کا بھی نظارہ فرمایا، جنت اور جہنم کے مناظر اپنی مبارک آنکھوں سے دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس جاہ و جلال کی وجہ سے جو آپ کو مشاہدہ، جو آپ کے مشاہدے میں آئے، آپ کے اوپر ایک رعب کی کیفیت طاری رہتی تھی اور یہ فکر رہتی تھی کہ کہیں کوئی کام یا کوئی بات باری تعالیٰ کے اس جاہ و جلال کے تقاضوں کے خلاف نہ ہو جائے۔
ایک طرف اللہ جل جلالہ نے اعلان فرما دیا تھا کہ قد غفرک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، آپ کے اول تو گناہ ہے ہی نہیں، معصوم تھے، گناہوں سے پاک تھے، لیکن اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو بھی جائے تو اللہ تعالیٰ فرماتے تھے کہ ہم نے سب اگلی پچھلی معاف کر رکھی. لیکن اس کے باوجود نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ فکر کہ اللہ جل جلالہ کے شایان شان کوئی کام ایسا نہ ہو کہ جو اللہ تعالیٰ کے شایان شان کے خلاف ہو جائے، اس کی وجہ سے ایک غم کسی کیفیت رہتی تھی، ایک فکر تاری رہتی تھی، اور ساتھ ہی فکر صرف اپنی نہیں تھی، پوری امت کی تھی. امت کی ذمہ داری نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تھی کہ کس طرح میں اپنی امت کو جہنم سے بچاؤں، جنت کی طرف لے جاؤں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ان کو حاصل ہو، ان کی کس طرح اصلاح ہو. یہ فکر ہر وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رہتی تھی. اس وجہ سے فرمایا کہ کانا متواصل الاحزان دائم الفکرہ، اور ایک سے زائد مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو خطاب کر کے ہوئے فرمایا کہ واللہ لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا لبکیتم کثیرا. قسم کھا کر فرمایا کہ اگر تمہیں تمہارے علم میں وہ باتیں آ جائیں جو میرے علم میں ہیں، جنہیں میں جانتا ہوں، وہ باتیں اگر تم جان لو تو ہنسو کم اور رو زیادہ. ایک حدیث میں آپ نے ارشاد فرمایا صحابہ کرام سے کہ انی ارا ما لا ترون، میں وہ باتیں دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، واسمع ما لا تسمعون، وہ باتیں سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے، اور پھر فرمایا کہ اگر وہ باتیں جو میرے علم میں ہیں تمہارے علم میں آ جائیں تو تم ہنسو کم اور رو زیادہ. کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں یہ بھی فرمایا کہ میں نے ملائے اعلیٰ میں دیکھا ہے کہ چار انگلی کے برابر جگہ بھی کوئی ایسی نہیں ہے جس میں کوئی فرشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سر بسجود نہ ہو، چار انگشت کی جگہ بھی ایسی نہیں ہے جس میں کوئی نہ کوئی فرشتہ اللہ جل جلالہ کو سجدہ نہ کر رہا ہو. اور اگر تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جاہ و جلال کا ذرہ برابر علم ہو جائے تو فرمایا کہ تم صحراؤں میں نکل جاؤ اور تمہیں لذت حاصل نہ ہو. الفاظ یہ ہیں کہ میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں ان تعلقات کے اندر بھی تمہیں لذت حاصل نہ کرو اس سے، اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جاہ و جلال کیا ہے اور صحراؤں میں تم نکل جاؤ اور تم چیختے ہوئے نکل جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کرتے ہوئے نکل جاؤ. تو ہمیں تو کچھ دکھایا اس لیے نہیں گیا کہ ہمارے اندر تاب نہیں، طاقت نہیں اس کو برداشت کرنے کی، اس کو دیکھ کر اس کے اثرات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوئی طاقت نہیں. اس واسطے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پردہ ڈالا ہوا ہے تاکہ کم از کم ہم اپنے زندگی کے کاروبار انجام دیتے رہیں. لیکن جس ذات والا صفات نے وہ سارے نظارے اپنی آنکھوں سے دیکھے تو اس کے اوپر یہ کیفیت طاری رہتی ہے کہ وہ ہر وقت سوچ میں ہے کہ میں کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کا، اس کی ربوبیت کا کس طرح حق ادا کروں. تو اس لیے فکر طاری ہے اور مغموم رہتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. تو اللہ جل جلالہ کے جلال و جمال اور شوکت اور جاہ کا مشاہدہ کرتے ہوئے اللہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کیفیت میں رہتے تھے.
और अजीब मामला यह है कि अंदर तो ये बारी ताला की खशियत की एक आग सुलगी हुई है और मगमूम है, फिक्र में है कि किसी तरह अल्लाह तबारक व ताला की इबादत का हक अदा कर सकें, लेकिन दूसरी तरफ जब मखलूक के साथ मामला पेश आता है तो अहदीसी में यह बात भी आती है कि नबी करीम सरवरत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अक्सर और बेशतर लोगों के सामने तबस्सुम फरमाते थे, यानी लोगों से मिलते थे तो खंदा पेशानी से मिलते थे और तबस्सुम के साथ मिलते थे, अंदर एक भट्टी सुलग रही है, अल्लाह तबारक व ताला की इबादत की अंदर एक भट्टी सुलग रही है, उम्मत की फिक्र की, लेकिन लोगों के साथ मामला जब पेश आता है तो इस तरह आप मिलते हैं कि तबस्सुम के साथ मिलते हैं। तो ये सिखाया दरहकीकत अपने तर्ज अमल से कि इंसान का काम यह है कि अव्वल तो अपने दिल को कोशिश करे कि वो गैरुल्लाह से खाली हो, हर वक्त अल्लाह तबारक व ताला का ध्यान रहे, अल्लाह ताला का जिक्र रहे, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करता रहे, हर वक्त अल्लाह तबारक व ताला के सामने पेश होने का ध्यान रहे। एक तो ये सिखाया कि एक तरफ अंदर ये होना चाहिए कि आदमी को फिक्र लगी हुई हो कि मैं पता नहीं किस वक्त मेरा वक्त आ जाए और मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊं, अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में पेश हूं, तो उस वक्त के लिए क्या मैंने तैयारी की हुई है, इस फिक्र में इंसान मुस्तगरक रहे। चुनाचे साहबे किराम फरमाते हैं रजी अल्लाह ताला अन्हु अजमाइन कि हम जब नबी करीम सरवरत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठते थे तो ऐसा लगता था जैसे अपने आंखों से जन्नत और जहन्नम देख रहे हैं, अपने आंखों से जन्नत और जहन्नम का नजारा कर रहे हैं, क्योंकि आपकी मजलिस में बैठकर आखिरत की फिक्र पैदा होती थी, अल्लाह तबारक व ताला के सामने पेशी का एहसास दिल में बैठता था, तो इस वास्ते ऐसा लगता था जैसे जन्नत और जहन्नम हम आंखों से देख रहे हैं। और ये खुद ये जो हदीस है जिसमें ये फरमाया कि मैं अगर तुम्हें वो इल्म हो जाए जो मुझे इल्म है तो तुम हंसो कम और रो ज्यादा, तो उसमें से एक बात रिवायतों में आता है कि सहाबा किराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह आप क्या देखते हैं, आप जिसकी वजह से आप फरमा रहे हैं कि तुम हंसो कम और रो ज्यादा, वो क्या बात है जो आपने देखी है और हमने नहीं देखी। और ये हकीकत ये तो फरमाया कि जन्नत और जहन्नम, मैंने जन्नत का भी नजारा किया और जहन्नम का भी नजारा किया, जन्नत की नेमतें भी देखी और जहन्नम की सख्तियां और अदाब भी देखा, तो उस वजह से अगर तुम्हें वो नजारे सामने आ जाए तो तुम रो ज्यादा और हंसो कम, यानी बतलाना यह मकसूद है कि ये गफलत का जो आलम गुजर रहा है इंसान के ऊपर कि वो जिंदगी गुजार रहा है और दिन रात बस अपने दुनिया तलबी की फिक्र में लगा हुआ है और अल्लाह तबारक व ताला को भूला हुआ है, अल्लाह तबारक व ताला के सामने हाजिर होने का एहसास दिल में नहीं है, उसकी याद दिल में नहीं है, इस कैफियत को खत्म करना मकसूद है कि ये कैफियत खत्म हो और बंदे का ताल्लुक अपने अल्लाह के साथ इस तरह कायम हो कि ज्यादातर उसकी सोच वो दुनिया की कामों के बजाय ज्यादातर सोच ये हो कि मैं जो कुछ कर रहा हूं वो मेरे अल्लाह के को पसंद होगा या नापसंद होगा, इस फिक्र में लगे और मैं जन्नत में जाने का रास्ता इख्तियार कर रहा हूं या जहन्नम में जाने का रास्ता इख्तियार कर रहा हूं, इस फिक्र को दिल में बिठाना मकसूद था। लेकिन जब दूसरों के सामने आए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि तबस्सुम के साथ, खुश अखलाकी के साथ, खंदा पेशानी के साथ मुलाकात। तो एक जुज तो यह है कि आप मगमूम रहते थे और सोच में डूबे रहते थे। दूसरी बात यह कि फरमाया कि मैं दिन में 70 मरतबा, बाद रिवायतों में आता है और बाद रिवायतों में 100 मरतबा मैं इस्तिग़फ़ार करता हूं, अल्लाह तबारक व ताला से मग़फ़िरत मांगता हूं। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अव्वल तो कोई गुनाह सरजद हो ही नहीं सकता, मासूम बनाया अल्लाह तबारक व ताला ने, और अगर कोई छोटी मोटी गलती हुई भी हो तो अल्लाह ताला ने उसकी मगफरत का ऐलान फरमा दिया।
لیکن استغفار فرما رہے ہیں. زبان استغفار سے تر ہے, اس لیے کہ اللہ جل جلالہ کے جاہ و جلال کا جو مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہے, اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا ہر عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے شایہ نشان نظر نہیں آ رہا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عظمت شان کو پیش نظر رکھ کر یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں جو کام کر رہا ہوں وہ اس کی عظمت کا حق ادا نہیں ہو رہا, اس کے اوپر استغفار فرما رہے ہیں. تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کے عادی ہیں اور فرما رہے ہیں کہ میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں دن بھر میں, تو امت کو تعلیم یہ دی جا رہی ہے کہ تمہیں تو اللہ نے معصوم بھی نہیں بنایا, تم تو پتہ نہیں کتنی غلطیاں کتنے گناہ تم سے سرزد ہوتے ہیں, تو اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرنے کی عادت ڈالو. یہ عادت ڈالو کہ ہر وقت ہر تھوڑے تھوڑے وقفے سے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مغفرت طلب کرو. یا اللہ میں آپ کا بندہ ہوں, میرے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. یا اللہ میں آپ کا بندہ ہوں, میرے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. یہ تمہارے دل میں ایک لگن ہونی چاہیے, تمہاری زبان استغفار سے تر ہونی چاہیے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہو, استغفار کرتے رہو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے استغفار ایسی نعمت عطا فرمائی ہے, ایسی نعمت عطا فرمائی ہے کہ جس کی کوئی قیمت نہیں ہو سکتی. کتنا ہی بڑا گناہ ہو, کتنا ہی بڑا گناہ انسان کر گزرا ہو, لیکن اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر مغفرت مانگ لے, استغفار کر لے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے انہوں نے اعلان کر رکھا ہے کہ معاف ہے نا. 70 سال گناہوں میں گزارے, بڑے بڑے گناہوں میں گزارے, لیکن آخر میں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس نے اگر توبہ کر لی اور استغفار کر لیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں التائب من الذنب کم لا ذنب لہ, جو گناہ سے توبہ کر لے وہ ایسا ہو جائے گا جیسے کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں تھا. اور ہمارے حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جب بندہ استغفار کرتا ہے, اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ صرف اتنا نہیں ہے کہ معاف کر دیا یعنی اس کی سزا نہیں دیں گے, اس کا عذاب نہیں دیں گے, صرف اتنی بات نہیں ہے, بلکہ نام اعمال سے مٹا دیا جاتا ہے وہ گناہ, نام اعمال سے مٹا دیتے ہیں. یعنی ایک صورت تو یہ تھی نا کہ جب آخرت میں نام اعمال آئے تو اس میں گناہ بھی درج ہوں لیکن ساتھ میں یہ لکھا ہوا بھائی اس سے توبہ کر لی, اس سے مغفرت مانگ لی, تو ڈیبٹ کریڈٹ کا طریقے سے اس کو بتایا جائے نام اعمال کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ایسی ہے کہ استغفار کرنے والے کے اس گناہ کا جو اس نے کیا تھا, جس سے استغفار کیا تھا, اس کا ذکر بھی نام اعمال میں نہیں آئے گا, ورنہ کم از کم اس کو دیکھ کے شرمندگی ہوتی وہاں جا کر آخرت میں کہ آخر میں نے کیسے گناہ کیے تھے. اللہ میں کہتا ہے چلو سب میں نے معاف کر دیے, تمہارے نام اعمال سے مٹا دیا. یہ جو احادیث میں گناہوں کی معافی کے لیے تکفیر کا لفظ آتا ہے کہ گناہوں کا کفارہ کر دیا یا گناہوں کی تکفیر کر دی, لفظی معنی اس کے ہوتا ہے چھپا دینا. تو معنی کیا ہے کہ چھپا دیے وہ گناہ جو تم نے کیے تھے, تم نے استغفار کر لیا, توبہ کر لی اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں, تو وہ ہم نے چھپا دیے. چھپانے کے معنی یہ کہ نام اعمال میں بھی ظاہر نہیں ہوں گے, اب وہ آخرت میں بھی جا کے تمہیں شرمندگی کا سامنا کرنا نہیں پڑے گا. اتنا اللہ تبارک و تعالی نے استغفار کو مؤثر بنایا ہے. تو ہمارے حضرت والا حضرت عارفی قدس اللہ تعالی سرہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جب بھیجا دنیا میں تو اس کے ساتھ دو ایسی چیزیں لگا دیں جو اس کو گناہ پر آمادہ کرنے والی ہیں, ایک شیطان اور ایک خود انسان کا نفس. یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو گناہوں پر آمادہ کرتی ہیں, کبھی نگاہ کا گناہ, کبھی کان کا گناہ, کبھی زبان کا گناہ, کبھی ہاتھوں کا گناہ. یہ شیطان اس کو اور نفس
इंसान को गुनाहों पर आमादा करता रहता है। वह एक जहर पैदा कर, जहर है ये इंसान के लिए, जो शैतान भी जहर और इंसान नफ्स की ख्वाहिशात भी जहर, जो उसको हलाकत की तरफ, तबाही की तरफ, अल्लाह ताला की नाराजगी की तरफ ले जाने वाली है। लेकिन अल्लाह जल्ला जलालू की रहमत से और उसकी हिकमत से ये बात बईद थी कि जहर तो पैदा फरमाए और तिरयाक पैदा ना फरमाए। अल्लाह ताला जब जो जहर पैदा फरमाते हैं, तिरयाक भी उसके साथ में आता, तिरयाक भी आता फरमाते हैं, यानी उस जहर का इलाज भी साथ साथ देते हैं। जितनी जितने अमराज पैदा किए अल्लाह ताला ने, उसके लिए दवाएं भी दी, जहर पैदा किया उसका तिरयाक भी दिया कि जहर अगर किसी को छू जाए तो वो क्या करे। और मुझे एक मरतबा ये वाक्य पेश आया कि एक मरतबा मैं सफर में था, तो जनूबी अफ्रीका की बात है, वहां सफर के दौरान एक वादी आई जिसमें बड़ी खूबसूरत वादी थी। एक लंबा सफर हो रहा था तो हमने सोचा थोड़ी देर यहां पर इस वादी में ठहर कर जरा उसके माहौल से लुत्फानंदोज हो, इस गरज के लिए गाड़ी ठहरा दी। तो वहां एक बहुत ही खूबसूरत पौधा था जिसके पत्ते बड़े खूबसूरत थे, तो मेरा दिल चाहा तो मैं उस पौधे की तरफ बढ़ा के उसके हाथ लगाकर उसको देखूं और उससे लुत्फानंदोज हूं। तो मेरे जो साथी थे उन्होंने एकदम से रोका, कहा कि खबरदार इसको हाथ ना लगाइएगा। मैंने क्यों कहा कि ये है तो बड़ा खूबसूरत ये पौधा, लेकिन इसकी खासियत यह है कि अगर इसको आदमी छू ले तो उससे इंसान के जिस्म में जहर सरायत कर जाता है और उसकी ऐसी तकलीफ होती है जैसे किसी बिच्छू के काटने की होती है या किसी मूजी जानवर के काटने से जैसे तकलीफ होती है, ऐसी तकलीफ होती है इसको छू लेने से। तो मैंने कहा भाई ये तो बड़ा खतरनाक मामला है, इतना खूबसूरत पौधा है, हर एक आदमी का दिल चाहता है कि इसको छुएं और उसका फौरन नतीजा यह कि आदमी उसके ऊपर जहर फैल जाए और बिच्छू के काटने जैसी तकलीफ होने लगे, ये तो बड़ी परेशानी की बात है। तो अब अनजान आदमी अगर कोई इसको छू लेगा तो वो तो मुसीबत में पड़ जाएगा। तो उन्होंने बताया कि मगर अल्लाह तबारक व तआला की अजीब रहमत यह है कि इस पौधे के अंदर तो ये सलाहियत है कि इसको छूने से आदमी के अंदर जहर चढ़ जाता है और बिच्छू काटने जैसी तकलीफ होती है, लेकिन इसी की जड़, जहां ये पौधा होता है उसी की जड़ में एक और पौधा होता है, उसको हाथ लगा ले जहर खत्म हो जाता है। तो जहां जहर चढ़ा अगर उसको हाथ लगा लिया तो वो जहर खत्म हो गया और उसकी तकलीफ जाती रही। अल्लाह तबारक तआला ने यह पैदा फरमाया। तो मुझे ख्याल आया, मैंने कहा देखो ये जो पौधा है ये दरहकीकत गुनाहों की एक अमली तस्वीर है कि गुनाह देखने में बड़े खुशनुमा नजर आते हैं, उसमें लज्जत महसूस होती है, उसकी तरफ दिल खिंचता है, नफ्स इंसान को आमादा करता है कि उसको वो गुनाह का इर्तिकाब करे, लेकिन वो है खतरनाक इतने कि जरा सा छू लो तो उसमें उसे जहर फैल जाएगा। अब एक मंजर सामने है आंखों के, कोई नामहरम सामने है, हुस्न जमाल का एक मरकज है, उसकी तरफ दिल खिंचता है, कशिश पैदा होती है, दिल चाहता है कि आदमी उसको देखता रहे, लेकिन है वो जहर, ऐसा ही जहर है जैसे वो पौधे का जहर था, जहर है, उसको आदमी देखेगा गुनाह में मुबतला होगा, अल्लाह ताला की नाराजगी मोल लेगा, आखिरत के अंदर उसका अंजाम जहन्नम की शक्ल में देखेगा, अल्लाह ताला महफूज रखे। फरमाया अल आइनानि तज़नियान व ज़िनाहुमा नज़र, आंखें भी जिना करती हैं और उनका जिना यह है कि वो देखे और नजर को नाजायज काम में इस्तेमाल करे। तो ये आज अल्लाह बचाए हमारे माहौल के अंदर, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। पहले कोई आदमी बदनजरी बाकायदा एहतमाम करके करनी पड़ती थी और अल्लाह बचाए लोग सिनेमा में जाते थे और क्या फिल्में देखते थे और फहाश और यानी वो मुबतला होते थे, लेकिन अब हर एक के हाथ में आ गया है ये जो जिसको स्मार्टफोन कहा जाता है, तो वो
हाथों में है और घर घर पहुंच गया, बच्चे बच्चे के हाथ में है और उसके अंदर बदनजरी के सामान बिखरे पड़े हैं। अब वो दिल तो मचल रहा है उसकी तरफ कि इस नाजायज मामले को देखूं, दिल मचलता है, उसके अंदर पर कशिश होती है, लेकिन ये बखुदा ये उतना ही जहरीला काम है जैसे कि उस पौधे का था, कि वो पौधा खूबसूरत था लेकिन उसके अंदर जहर छुपा हुआ था, इसी तरह इसमें जहर छुपा हुआ। यह हर वक्त, हर आन, हर लम्हे, हर इंसान, छोटे बड़े, बच्चे बूढ़े, हर एक के हाथ में यह जहर आ गया है, लेकिन उसके जहर होने का एहसास नहीं, जैसे कि मुझे उस पौधे की के जहर होने का एहसास नहीं था, इसी तरह हमारे ये एहसास खत्म हो रहा है, उसकी वजह से मुबतला हो रहे हैं, उस जहर में मुबतला हो रहे हैं। तो शैतान और नफ्स ये दोनों इस तरफ ले जा रहे हैं, गुनाहों की तरफ ले जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उसके तिर्याक ये पैदा किया कि जब तुम्हें शैतान डसे, जब तुम्हें नफ्स का तकाजा डसे, तो उसका तिर्याक यह है कि अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लो फौरन, या अल्लाह मुझसे बहुत गलती हो गई, माफ फरमा दीजिए, इस्तगफार कर ले, तौबा करे। तौबा का असल काम तो यह है कि तौबा के तीन जुज होते हैं, एक ये कि उस काम को जिससे तौबा कर रहा है फौरन छोड़ दे, दूसरा यह कि उसके ऊपर नदामत हो, शर्मिंदगी हो कि मैंने ये गुनाह का काम किया, मैंने गलत काम किया, और अल्लाह ताला से उसके सामने उस नदामत का इजहार करे कि या अल्लाह मैं फंस गया, मैं अल्लाह मैं बहक गया, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई, या अल्लाह मैं फंस गया, अपने नफ्स और शैतान के दाम में फंस गया, इस पर नदामत का इजहार करे, फौरन छोड़ दे और आइंदा के लिए अजम कर ले कि आइंदा इसके करीब नहीं जाऊंगा, तो तौबा कामिल होती है। फिर वो हुक्म होता है कि ताइब मिन ज़म्ब कबल ला ज़म्बला, फिर वो गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा हो जाता है जिससे कि उसने कभी गुनाह किया ही नहीं था, नामे आमाल तक से मिटा दिया जाता है वो गुनाह। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत ऐसी है कि उसके नामे आमाल से भी मिटा देते हैं। तो भाई असल काम तो यह है कि जब बंदे को एहसास हो जाए, पता नहीं मैं जिस वक्त ये नाजायज काम कर रहा हूं, गुनाह का काम कर रहा हूं, अगर उसी वक्त मेरी मौत आ गई, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे अपने पास बुला लिया उसी हालत में, क्या बनेगा मेरा, क्या अंजाम होगा, क्या हशर होगा? आदमी ये सोचे कि कितना भरोसा है तुम्हें कि कितनी देर जिंदा रहोगे, बैठे बैठे इंसान खत्म हो जाता है, न जाने कितने वाकयात हमने अपनी आंखों से देखते हैं कि बैठे बैठे इंसान खत्म हो गया। तो अव्वल तो आदमी को यह सोचकर उसको फौरन उससे तौबा करनी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होकर नदामत का इजहार करके, या अल्लाह ये हो तो गया, अपनी रहमत से मुझे माफ फरमा दीजिए, आइंदा नहीं करूंगा, आइंदा न करने का अज़्म कर ले। और ये तो है तौबा, और एक है इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार ये है कि माफी मांग ले और दिल में इरादा तो कर लिया लेकिन अंदेशा है कि कहीं फिर दोबारा मुब्तला ना हो जाऊं। तो अगर आदमी गुनाह कर रहा हो और साथ में इस्तिग़फ़ार भी कर रहा हो, अल्लाह ताला से मांग रहा हो, किस कोई गुनाह ऐसा है जो अभी तक छोड़ने पर कादिर नहीं हुआ, हालात कुछ ऐसे हैं कि उनको छोड़ने पर कादिर नहीं हुआ, तो कम से कम यह करे कि जितनी मरतबा गुनाह किया उतनी मरतबा इस्तिग़फ़ार भी हो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में। तो फरमाया कि मा असर मन इस्तिग़फ़र, जो आदमी इस्तिग़फ़ार करता रहे वो इसरार करने वालों में शामिल नहीं हो। देखो कितना प्यार से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अच्छे लोगों की तारीफ करते हुए, वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लबू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम वमन यग़फ़िरु ज़ुनूब इल्लल्लाह वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू वहुम यालमून। कैसे प्यार से फरमाया कि ये वो लोग हैं, अच्छे लोग, अच्छे लोगों का जिक्र है, कि अगर कभी कोई बेहयाई का काम कर गुजरे, औ ज़लमू अन्फुसहुम,
या अपने आप पर कोई जुल्म कर लिया, अपनी जान पर ये गुनाह का इरतकाब करके जुल्म कर लिया, तो ज़िक्रुल्लाह, ये नहीं कि बस गुनाह कर लिया और गफलत के आलम में अपने काम में लग गए, नहीं, गुनाह हुआ, बेहयाई का काम हुआ, अपनी जान पर जुल्म किया, लेकिन अल्लाह को फौरन याद कर लिया, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई, या अल्लाह मैं फंस गया, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई, ज़िक्रुल्लाह, फस्तग़फरू लिज़ुनूबिहिम, और फिर अपने गुनाह पर इस्तग़फार कर लिया, या अल्लाह मुझसे हो गया, अपनी रहमत से माफ़ फरमा, या अल्लाह मुझसे हो गया, बहुत गलती हो गई, लेकिन मैं इंसान हूं, बशर हूं, मुझसे ये गलती सरजद हो गई है, अपनी रहमत से माफ फरमा दीजिए। फिर बीच में अगर फरमाते हो मैं यग़फिरुज़ुनूब इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा है कौन जो तुम्हारे गुनाहों की मग़फ़िरत करे, वो मैं यग़फिरुज़ुनूब इल्लल्लाह वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू, और जो गुनाह किया था उस पर इसरार न करें, इसरार करने के माने ये कि उसको सही साबित करने की कोशिश करें, जैसे कि आज कल अल्लाह बचाए बाद लोग गुनाहों के ऊपर सीनाजोरी भी करते हैं, कहते हैं भाई ये गुनाह क्यों है, इसमें खराबी क्या बात है, उसके तावीलें करनी शुरू कर देते हैं, तो ऐसा ना करें, इसरार ना करें अपने किए पर जानते बूझते, बल्कि अगर एक मर्तबा गुनाह हुआ, इरादा कर लिया, इंशाल्लाह आइंदा नहीं करेंगे, फिर कभी ठोकर लग गई तो दोबारा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होकर दोबारा इस्तग़फार कर लिया, तो फरमाया मा असर्रा मन इस्तग़फर, जो आदमी इस्तग़फार करता रहे वो इसरार करने वालों में नहीं लिखा जाएगा, बल्कि वलव चाहे उसने 100 मर्तबा भी गुनाह किया हो, लेकिन गुनाह के साथ इस्तग़फार का दामन नहीं छोड़ा, तो उसको इसरार करने वालों में अल्लाह ताला नहीं लिखेंगे, तो वो इसमें दाखिल हो जाएगा। वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़िक्रुल्लाह फ़स्तग़फरू लिज़ुनूबिहिम, अल्लाह को याद करके इस्तग़फार कर ले। तो मेरे भाइयों, ये इस्तग़फार ऐसी नेमत अल्लाह ताला ने अता फरमाई है कि ये नफ्स और शैतान के जहर का तिरयाक अल्लाह तबारक व तआला इतना आसान बना दिया है कि जब कभी गुनाह हो फौरन बिला ताखीर उसके ऊपर इस्तग़फार कर। बल्कि बुजुर्गों ने फरमाया कि जिस जगह गुनाह हुआ उसी जगह इस्तग़फार भी कर ले, वहां से हटने से पहले, ताकि जिस जमीन ने तुम्हारा गुनाह देखा उसी वही जमीन तुम्हारा इस्तग़फार भी देखे, वही जमीन तुम्हारे इस्तग़फार की भी शहादत दे अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में। तो इस्तग़फार को अपना ओढ़ना बिछाना बना लो, चलते फिरते उठते बैठते, या अल्लाह मैं आपका बंदा हूं मुझे माफ फरमा दीजिए, या अल्लाह मैं आपका बंदा हूं मेरे गुनाहों को माफ फरमा दीजिए, ये जुमला रट लगा लो इसकी, चलते फिरते उठते बैठते, तो इस्तग़फार करने वालों में शामिल होकर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से उम्मीद है कि गुनाहों का जो जहर है उसका तिरयाक हो जाएगा। चलते फिरते उठते बैठते इसकी रट लगाए कि या अल्लाह मैं आपका बंदा हूं मुझे माफ फरमा दीजिए, या अल्लाह मैं आपका बंदा हूं मेरे गुनाहों को माफ फरमा दीजिए, ये इस्तग़फार करता रहे, तो ये तरियाक अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल व करम से अता फरमा दिया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से भी बताया कि मैं इस्तग़फार करता हूं, मैं जिसको अल्लाह तआला ने मासूम बनाया, मैं जिसके बारे में यह ऐलान फरमा दिया कि तुम्हारी हर छोटी बड़ी गलती भी सब माफ है, मैं इस्तग़फार करता हूं अपने परवरदिगार के सामने। तो ऐ मेरे उम्मतियों, तुम खुदा के लिए अपने इस इस्तग़फार को अपना वजीफा हयात बनाओ, चलते फिरते उठते बैठते इस्तग़फार किया करो। हमारे बुजुर्ग थे एक हजरत बाबा नजम हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, हमारे हजरत हकीमुल उम्मत कद्दस अल्लाह तआला सर्रहू के खलीफा थे, हमारे दोस्त करीम साहब जो हैं उनके घर में क़याम था उनका। अल्लाह ताला ने बुजुर्गों की सोहबत से क्या क्या मकामात उनको अता फरमा दिए थे और क्या फिक्र अता फरमा दी थी। उनका मुजस्सम वजूद जो है वो लोगों के लिए दावत था इस्लाह की और तरबियत की। तो वो एक मतलब एक नौजवान आया उनके पास, आया था किसी और मकसद से, लेकिन जब जाने लगा तो हजरत ने एक जुमला फरमा दिया उससे, अरे भाई एक बात सुनते जाओ। वो ये
کہ لوگ سمجھتے ہیں دین پر عمل کرنا بڑا مشکل کام ہے. ارے کچھ بھی مشکل نہیں ہے, بس رات کو بیٹھ کے توبہ کر لیا کرو, رات کو بیٹھ کے استغفار توبہ کر لیا کرو, یعنی رات کو بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کے حضور بیٹھ کے یہ دعا استغفار کر لیا کرو, یا اللہ دن بھر میں مجھ سے جو کچھ غلطیاں گناہ ہوئے میں آپ سے معافی مانگتا ہوں, آئندہ کے لیے توبہ کرتا ہوں, یہ کر لیا کرو. وہ صاحب نوجوان آدمی تھا بیچارہ, جو یعنی عام دنیا کے نوجوانوں کی طرح, لیکن پتہ نہیں کس دل سے حضرت والا نے یہ بات فرمائی تھی, وہ جملہ اس کے اوپر بیٹھ گیا. اور بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی جملے کی بدولت اور اسی استغفار اور توبہ کی بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی زندگی میں انقلاب برپا کر دیا, دین کی فکر طاری ہو گئی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دیندار بنا دیا, نماز روزے کا پابند بنا دیا, اللہ تعالیٰ نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا. تو توبہ اور استغفار ایسی چیز ہے کہ اگر آدمی اس کو پلے باندھ لے اور اس کی عادت ڈال لے تو کچھ بعید نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت جلدی اس کو گناہوں سے نجات دے دے اور اپنے رضا کی زندگی عطا فرما دے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا اور بتا دیا کہ میں خود استغفار کرتا ہوں 70 مرتبہ 100 مرتبہ. تو جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم 70 یا 100 مرتبہ کر رہے ہیں, ہمیں کتنی مرتبہ کرنا چاہیے خود اندازہ کر لیں. بس اس کا علاج راستہ یہی ہے کہ عادت ڈال لیں استغفار کرنے کی, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ العلی العظیم الذی لا الہ الا ہو, یا اپنی زبان میں اے اللہ میں آپ کا بندہ ہوں میرے گناہوں کو معاف فرما دیجئے, اس کی عادت ڈال لیں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے زندگی کے حالات میں بھی تبدیلی پیدا فرما دیں گے. اللہ اکبر کبیرا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی اپنی رحمت سے توفیق عطا فرمائے. پھر آگے حضرت والا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رقت قلبی کے کچھ واقعات درج فرمائے ہیں کہ جب اللہ جل جلالہ کے ساتھ تعلق ہو جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضری کا احساس پیدا ہو جاتا ہے تو ساتھ میں انسان کا دل بھی نرم پڑ جاتا ہے. دل کی سختی دور ہو جاتی ہے اور قلب میں رقت پیدا ہو جاتی ہے. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رقت قلبی کے اور ترحم کے کچھ واقعات حضرت والا نے بیان فرمائے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نواسی قریب الوفات تھی, نواسی تھی اور انتقال ہو رہا تھا, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گود میں اٹھا لیا اور اپنے سامنے رکھ لیا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھے رکھے ان کی وفات ہو گئی. ام ایمن جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ کنیز تھی وہ چلا کر رونے لگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کیا اللہ کے نبی کے سامنے بھی اس طرح رونا شروع کر دیا؟ لیکن دوسری طرف خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی آنسو بہ رہے تھے. تو ام ایمن نے عرض کیا کہ حضور بھی تو رو رہے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ رونا ممنوع نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. کسی غم کے واقعے پر اگر آنسو نکل آئیں یا بے اختیار رونا آ جائے تو اس کو فرمایا کہ یہ رحمت ہے, یہ نرم دلی کی علامت ہے, اور یہ بھی اس غم کے موقع پر اگر آدمی سے بے اختیار سرزد ہو جائے تو اس پر کوئی مواخذہ نہیں, اس کے اوپر کوئی گرفت نہیں, کوئی گناہ نہیں. اور فرمایا اس وقت ارشاد فرمایا کہ مومن ہر حال میں خیر ہی میں رہتا ہے.
खैर ही में रहता है, यानी जब अगर कोई नेमत मिलती है तो शुक्र अदा करता है उस पर भी, वो भी इंसान के लिए खैर है, आखिरत के लिए बेहतरी का जरिया है। और अगर कोई तकलीफ पहुंचती है तो बेख्तियार जो आंसू निकल आए उनके ऊपर कोई मुआखजा नहीं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला के फैसले पर राजी रहे, उसका शिकवा ना करे। बस ये सब्र है। सब्र के माना यह है कि अल्लाह ताला के फैसले पर राजी रहे, उस पर शिकवा ना करे कि अल्लाह ये मेरे साथ क्या, क्यों आपने क्या कर दिया, अलियाज़ु बिल्लाह, इस किस्म का की बात ना करे। लेकिन अगर खुद से आंसू निकल आए, रोना आ जाए, तो इसके ऊपर कोई मुआखजा नहीं। यहां तक कि फरमाया कि खुद जब उसकी रूह को निकाला जाता है और वो अल्लाह ताला की हमद करता है तो उस पर भी, वो भी इंसान के हक में, मुसलमान के हक में खैर है। और हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान इब्ने मज़ऊन रजी अल्लाह ताला अन्हा की पेशानी को उनकी वफात के बाद बोसा दिया। उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसू टपक रहे थे। हजरत उस्मान इब्ने मज़ऊन रजी अल्लाह ताला अन्हु ये मुहाजिर सहाबा कराम में से थे, उन सहाबा कराम में जो मक्का मुकर्रमा के अंदर ईमान लाए थे और ईमान के खातिर बहुत सी सख्तियां भी बर्दाश्त की थी। जब मदीना मुनव्वरा आए मुहाजिरीन, तो सबसे पहले मुहाजिरीन में जिनका इंतकाल हुआ वो हजरत उस्मान इब्ने मज़ऊन रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनसे खास ताल्लुक था, यहां तक के बाद रिवायतों में यह आता है कि आप इनको अपना भाई कहा करते थे। तो जब इनकी वफात हुई तो आपने उनकी पेशानी को बोसा दिया। क्या मकाम है उस अल्लाह के बंदे का कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी पेशानी को बोसा दिया। और उस वक्त आपके आंसू भी टपक रहे थे। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह फरमाती हैं कि आंसू भी टपक रहे थे। इसके बावजूद एक और बड़ी सबकामोज बात उनके वफात के सिलसिले में यह भी है कि हज़रत उस्मान इब्ने मज़ऊन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चूंकि मुहाजिर थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे मुहाजिरीन को अंसार के घरों में तकसीम कर दिया था, उनके दरमियान भाईचारा पैदा कर दिया था, मुआखात जिसको कहते हैं। तो किसी के घर में कोई महाजिर रहते थे, किसी के घर में कोई महाजिर रहते थे, आपस में उनका भाईचारा बना दिया था। तो हजरत उस्मान इब्ने मज़ऊन रजी अल्लाह तआला अन्हु को भी एक अंसारी घर में ये क्याम करते थे और वहीं पर रहते थे, उनका भाई बना दिया था। तो हजरत जब इनकी वफात हुई तो जिनके घर में ये रहते थे वो खातून बहुत इनसे ताल्लुक रखने लगी थी, वो उन्होंने उनका जनाजा देखा तो ये कहा कि मैं गवाही देती हूं, ये कहा मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह ने ए अबू साहिब, उनकी कुनियत थी हज़रत उस्मान इब्ने मज़ऊन की, कि ए अबू साहिब मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह ने तुम्हारा बड़ा इकराम किया, मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह ने तुम्हारा बड़ा इकराम किया, बड़ा एजाज किया, बख्शा तुम्हें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे थे। अब आप देखिए कि आपने बोसा दिया, निगाहों से आंसू टपक रहे हैं, उनको अपना भाई करार दिया और इतने खास ताल्लुक भी था हज़रत उस्मान इब्ने मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु से, लेकिन जब यह जुमला सुना कि मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह ने तुम्हारा बड़ा इकराम किया, तो फौरन आपने उन खातून को टोका और फरमाया तुम्हें किसने बताया कि इकराम किया, तुम्हें क्या, तुम्हें किसने बताया कि इकराम किया, ये तो इतनी जज्म और वसूख के साथ तुम कह रही हो कि मैं गवाही देती हूं कि अल्लाह ताला ने इकराम किया, तो ये किस बिना पर कह रही हो, किसने तुम्हें बताया। उन्होंने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह अगर उस्मान इब्ने मज़ऊन का अल्लाह इकराम नहीं करेंगे तो किसका करेंगे, यानी इनकी सारी जिंदगी हमारे सामने खुली किताब की तरह है, हमारे साथ रहते थे, इनकी नेकी, इनका तकवा, इनके जोहद, इनकी इबादतें सब हमारे सामने हैं, तो अगर इनका इकराम नहीं किया अल्लाह ताला ने तो किनका करेंगे। तो उस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला की रहमत से पूरी उम्मीद है कि
कि इनके साथ अल्लाह ताला ने खैर का मामला ही किया होगा और खैर का मामला करेंगे, लेकिन यकीन के साथ ये कहना किसी के बारे में भी कि ये जन्नती है, यकीन के साथ कहना कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको कबूल किया हुआ है, यकीन के साथ कोई नहीं कह सकता किसी के बारे में। यहां तक के फरमाया कि मैं अल्लाह का रसूल हूं लेकिन मुझे भी ये मालूम नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे साथ क्या मामला फरमाएंगे। मैं अल्लाह का रसूल होने के बावजूद यकीन के साथ नहीं कह सकता मेरे साथ क्या मामला फरमाएंगे। यानी अगरचे आपको बता दिया गया था कि आपकी सारी मुकम्मल मगफिरत फरमा दी गई है और जन्नत भी दिखा दी गई आपको सब कुछ, लेकिन किस तरह किस तफसील उसकी तफसीलात उसकी जुजियात ये मुझे भी मालूम नहीं कि किस तरह अल्लाह तबारक व तआला कितना किस हद तक इकराम करेंगे। लिहाजा किसी भी शख्स के बारे में जज्म के साथ यकीन के साथ ये कहना ये बात ठीक नहीं। हाँ ये कह सकते हो कि मुझे उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनका इकराम किया होगा, मुझे अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से उम्मीद है कि इनके साथ अच्छा मामला किया होगा, लेकिन किसी के बारे में यकीन के साथ कहना ये, क्योंकि जन्नत और जहन्नम का फैसला ये सिवाय अल्लाह जल्ला जलालू के कोई और नहीं करता। न दुनिया में किसी को यह कहना चाहिए जहन्नमी है, न किसी को कहना चाहिए जन्नती है, क्योंकि तुम्हें नहीं पता, ये फैसला तुम करने वाले नहीं हो, फैसला अल्लाह तबारक व तआला करने वाले हैं। यहां तक कि किसी काफिर के बारे में भी यह कहना कि यह जहन्नमी है यह किसी मुसलमान के लिए जेबा नहीं, क्या पता अल्लाह ताला बाद में उसको ईमान की तौफीक अता फरमा दे और तुमसे आगे निकल जाए। लिहाजा किसी भी काफिर तक को हकीर समझना, यह समझना कि यह जहन्नमी या यकीन के साथ कहना कि यह जहन्नमी है, यह मोमिन का काम नहीं है, क्योंकि कुछ पता नहीं। जन्नत और जहन्नम का फैसला सिवाय अल्लाह जल्ला जलालू के ना कोई कर सकता है, ना कोई न किसी ने किया है, ना किसी को उसका इल्म है, लिहाजा ये फैसला अल्लाह ताला पर ही छोड़ना चाहिए। अल्बत्ता उम्मीद का इजहार बेशक कर सकते हो, तो ये फरमाया इन्नी लअर्जू लहुल खैर, मैं उम्मीद रखता हूं इनके बारे में कि अल्लाह ताला ने खैर का मामला फरमाया होगा। जब उस्मान इब्ने मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में ये बात है तो फिर हमा शुमा किस शुमार कतार में है। लिहाजा ये सबक दे दिया कि किसी के बारे में भी यकीन और जज्म के साथ ये बात नहीं कहनी चाहिए। फिर आगे फरमाया कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझसे एक मरतबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान मजीद सुनाओ। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुसूसी सहाबे किराम में से हैं और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहते थे, आपके नालैन मुबारक उठाया करते थे, आपके लिए तकिया वगैरह लेके जाते थे, घर में बकसरत इनका आना जाना था। यहां तक कि सहाबे किराम कहते हैं इतनी कसरत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में इनका आना जाना था कि हम समझते थे कि हुजूर के घर वालों में से हैं ये। तो उनसे एक दिन फरमाया कि तुम मुझे कुरान करीम सुनाओ। मैंने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह आप ही पर तो नाजिल हुआ है और आप ही को सुनाऊं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि दूसरों से सुनूं। यानी कुरान करीम के से इस्तेफादे के बहुत से तरीके हैं। खुद तिलावत करना वो बहुत बड़ा अजर सवाब का काम है, दूसरे से सुनना। इसीलिए कुरान करीम का हुक्म यह कि जब कुरान करीम पढ़ा जाए तो खामोश होकर सुनो। सुनना ये बताते खुद इबादत है। तो अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तो तिलावत फरमाते ही थे, लोगों के सामने कुरान करीम तिलावत फरमाते थे, नमाजों में तिलावत फरमाते थे, लेकिन चाहते थे कि दूसरे से भी सुनूं ताकि सुनने की जो इबादत है, ये सुनने का जो अजर सवाब है वो भी हासिल हो। इसलिए फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि दूसरों से सुनूं। तो नबी करीम ने जब यह बात फरमाई तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं कि मैंने आपके हुक्म की तामील में सूरह निसा पढ़नी शुरू की, सूरह निसा की तिलावत की। मैं जब इस आयत पर पहुंचा तो फकैफ इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन फजिना बिका अला हाउलाई शहीदा, तो मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक की तरफ देखा कि दोनों आंखें गिरिया की वजह से बह रही थी। आयत करीमा जो जिसका जिक्र किया कि वहां पर पहुंचा तो आप
कि आंखों से आंसू बहने लगे, वो यह है कि फकई फाइजाज, अल्लाह ताला भी अजीब अंदाज से फरमा रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करके कि उस वक्त कैसा मंजर होगा जब हम हर उम्मत में से एक एक गवाह को आखिरत में हाजिर करेंगे और आपको इन लोगों पर जिनसे आपका साबका हुआ है गवाही देने के लिए सामने लाएंगे। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाहिद बनकर गवाह बनकर पेश होंगे आखिरत में और आप इस बात की गवाही देंगे कि मैंने इनको हक का पैगाम पहुंचा दिया था और उनको हक की दावत दे दी थी। तो उसके बाद जिसने उस हक की दावत को कबूल कर लिया वो फलाह पा गया, और जिसके बारे में आपने गवाही दी कि मैंने इसको हक का पैगाम पहुंचाया था लेकिन इसने उसके ऊपर अमल नहीं किया, अल्लाह बचाए उसका अंजाम बुरा होगा। तो फरमाया कि जब मैं इस आयत पर पहुंचा कि अल्लाह ताला उसमें फरमा रहे थे कि उस वक्त क्या हाल होगा जबकि सारी उम्मतें के कोई ना कोई गवाह मौजूद होंगे और हम आपको भी गवाह बनाकर लाएंगे इन लोगों के खिलाफ जिन लोगों ने आपकी दावत को रद्द किया था। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों आंखें गिरिये की वजह से बह रही थी, रिक्कत कल्ब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस मंजर का तसव्वुर करके जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह बनाकर पेश किया जाएगा। तो हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी साहबजादी उम्मे कुलसूम की कब्र पर तशरीफ फरमाते और उस वक्त भी आपके आंसू जारी थे। ये बात साबित है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि मुख्तलिफ अपने अजीज व करीबों की वफात के ऊपर आपने के आंसू भी बहे हैं, और जब आपसे पूछा गया कि आप के आंसू क्यों बह रहे हैं तो आपने फरमाया ये रहमत है जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों के अंदर पैदा की है। जाने वाले का एक हक ये भी है कि उसके जाने के ऊपर कुछ सदमे का इजहार किया जाए, सदमे का इजहार करना भी जाने वाले का एक हक है बशर्ते कि हुदूद में हो, उसमें गरिबान चाक करना मातम करना ये चीजें ना हो और अल्लाह ताला की तकदीर का शिकवा ना हो, तो फिर ये रोना भी अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ इसके ऊपर नसीबे की कोई मुआखजा नहीं, कुछ अजब नहीं कि उस पर अज्र मिले कि मुसलमान को जब कोई तकलीफ पहुंचती है तो उस तकलीफ पर भी अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ से अजर होता है। एक दफा एक सहाबी हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, उनके हाथ में किसी परिंदे के बच्चे थे। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये बच्चे कैसे हैं। सहाबी ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह मैं एक झाड़ी के करीब से गुजरा तो इन बच्चों की आवाज आ रही थी, मैं उनको बच्चों को निकाल लाया, उनकी मां ने देखा तो बेताब होकर सर पर चक्कर काटने लगी। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फौरन जाओ और इन बच्चों को वहीं रखकर आओ जहां से लाए हो ताकि मां उसकी बेताब न हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहम तरहम वो तमाम मखलूकात के साथ था, चाहे वो इंसान हो चाहे जानवर हो, जानवरों के ऊपर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त। इसीलिए फरमाया गया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, अल्लाह ताला ने आपको तमाम कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। बस भाई खुलासा यह है आज की बातों का, अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए कि असल मकसूद यह है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी दावत का कि बंदा अपने अल्लाह से गाफिल ना हो, जिस हालत में रहे जिस हालत में भी हो अल्लाह तबारक व ताला से गाफिल ना हो, अल्लाह ताला की याद उसके दिल में हो, अल्लाह तबारक व ताला का जिक्र उसके दिल में, उसके जाहो जलाल का रौब उसके दिल में हो, उसकी खशियत दिल में हो। और उसका बेहतरीन रास्ता यह है कि इस्तिग़फ़ार की कसरत करें, चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह तबारक व ताला से अपने गुनाहों की मगफरत अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह इसकी कसरत रखे, चलते फिरते ही कहता रहे, अपने तकिया कलाम बना ले या अल्लाह अपने रहमत से मेरे गुनाह को माफ फरमा दीजिए, इसको तकिया कलाम बना ले, दिल की धड़कनों में ये लफ्ज समाया हुआ हो,
चलते फिरते उठते बैठते आदमी इसका तकरार करता रहे तो अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद है कि इंशाल्लाह उसको अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक हासिल होगा और वही दरहकीकत सारे सलाह व फलाह की बुनियाद है। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से अपनी रहमत से हम सबको इसकी तौफीक अता फरमा दे। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ ہم سچے دل سے استغفار کرتے ہیں، یا اللہ سچے دل سے استغفار کرتے ہیں، اپنی رحمت سے ہماری مکمل مغفرت فرما دے۔ یا اللہ تمام چھوٹے بڑے اگلے پچھلے خفیہ علانیہ ہر طرح کے گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما دے۔ یا اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما دے۔ رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین۔ یا اللہ ہم اپنے بھی طرف سے بھی اور ساری امت کی طرف سے بھی یا اللہ معافی کے طلبگار ہیں۔ یا اللہ ہماری شامت اعمال کو دور فرما دے، ہماری مکمل مغفرت فرما دے۔ یا اللہ آئندہ ہماری زندگی کو اپنے رضا کے مطابق بنا دے۔ یا اللہ اپنے ذکر و فکر سے ہمارے دل کو آباد فرما۔ یا اللہ اپنے ذکر و فکر سے ہمارے دل کو آباد فرما۔ یا اللہ اپنی رحمت سے ہمیں غفلت سے بچا لیجیے۔ یا اللہ غفلت سے، گناہوں سے بچا لیجیے۔ یا اللہ ہمیں، ہمارے گھر والوں، متعلقین، احباب سب کو، یا سب کے ہر طرح کے منکرات سے، یا اللہ ہر طرح کے شر و فساد سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم اپنے فضل و کرم سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے نگاہوں کی حفاظت فرما، ہمارے کانوں کی حفاظت فرما، ہماری زبانوں کی حفاظت فرما، ہمارے دلوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ اپنے رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرما دے۔ یا اللہ گناہوں سے ہم کو بچا لے، گناہوں سے ہماری حفاظت فرما۔ یا ارحم الراحمین، یا غیاث المستغیثین، یا امان المستجیرین، یا مجیب دعوۃ المضطرین، اپنے فضل و کرم، اپنے رحمت سے تمام حاضرین اور حاضرات کو ان کے تمام جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما۔ یا اللہ ہمارے لیے دین پر چلنا آسان فرما دیجئے، دین کی صحیح سمجھ عطا فرما دیجئے، اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دیجئے، اس پر استقامت عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ ہر طرح کے شر فتنے اور فتاح سے ہماری حفاظت فرمائیے۔ اللہم انا نعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن، اللہم انا نعوذ بک من الحور بعد الکور۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم ہماری ساری حاجتیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما دیجئے۔ یا اللہ ہمارے ملک اور ہمارے شہر کے اندر امن و امان عطا فرما۔ یا اللہ بے دینی کو دور فرما دیجئے اور یعنی فحاشی کو دور فرما دیجئے، اپنے رائے کامل کی زندگی ہم سب کو عطا فرما دیجئے۔ رب اللهم انا نسالك من خير ما سالك من عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. امين برحمتك يا رب.